ये हमारा बीएमएस सिस्टम है और बीएमएस सिस्टम में एचयू फाहू और एफयू में क्या फ़र्क होता है। तो ये हमारा एचयू का डायग्राम है। डायग्राम में यानी हमारा ये एचयू का ग्राफिक है। ये फाहू से में और एफयू से में क्या अंतर है। तो एचयू का मतलब पूरा फुल फॉर्म होता है एयर कंडीशन यूनिट। ये एचवीएसी इक्विपमेंट का पार्ट है, ठीक है। और एचयू इसका वर्क जो होता है, एक तो बाहर से फ्रेश एयर हवा लेता है, जिससे मैं यहाँ से एक बाहर से फ्रेश एयर हवा ले रहा है, और दूसरा बिल्डिंग से रिटर्न एयर भी ले रहा है और यहाँ पर मिक्स कर रहा है, उसके बाद बिल्डिंग में सप्लाई करता है। इससे हमारा एनर्जी सेविंग होता है, ठीक है। मतलब एसी में कितने इक्विपमेंट लगे रहते हैं, कंपोनेंट होते हैं यानी इक्विपमेंट लगे होते हैं एचयू के अंदर। तो हमारा फिल्टर होता है, यानी ये हमारा प्री फिल्टर बैक फिल्टर होता है, कूलिंग कॉइल और हीटिंग कॉइल होता है। जैसे में हमारा कॉइल का ग्राफिक है, यहाँ पर कूलिंग कॉइल भी होता है, हीटिंग कॉइल होता है, ब्लोअर भी होता है, और मिक्सिंग बॉक्स होता है। मिक्सिंग बॉक्स यानी मतलब ये जो है ना, ये मिक्सिंग बॉक्स है, जो इधर से जो सप्लाई एयर आ रहा है और यहाँ से जो ये रिटर्न एयर ले रहा है, ये दोनों आपस में मिक्स हो रहा है, इसे हम मिक्सिंग बॉक्स बोलते हैं। और डैम्पर होता है, ये है जो इसे डैम्पर बोलते हैं, ठीक है। एचयू में 5 इक्विपमेंट लगे रहते हैं, ठीक है, इतने। और सेंसर कितने लगे रहते हैं, तो एक हमारा टेम्परेचर सेंसर लगा रहता है, ह्यूमिडिटी सेंसर रहता है, ठीक है, CO2 सेंसर रहता है, और 3 सेंसर लगा रहता है, टेम्परेचर सेंसर, ह्यूमिडिटी सेंसर और CO2 सेंसर। 3 सेंसर लगे होते हैं। और इसका जो प्रोसेस होता है, बाहर से एक फ्रेश एयर भी लेता है और बिल्डिंग एयर से रिटर्न एयर भी लेता है, और दोनों को मिक्स करके फ्रेश और रिटर्न एयर का हवा को मिक्स करके फिर दोबारा बिल्डिंग में सप्लाई करता है। इससे हमारा एनर्जी सेविंग होता है। यही काम एचयू का होता है, ठीक है। एचयू का होता है। और हमारा ये जो सिस्टम और एफएचयू का मतलब फुल फॉर्म होता है फ्रेश एयर हैंडलिंग यूनिट। और इसका इक्विपमेंट होता है प्री फिल्टर होता है। जैसे में जब फ्रेश एयर यूनिट का सिस्टम का ग्राफिक होगा, उसमें रिटर्न लाइन नहीं रहता है और ना ही रिटर्न ब्लोअर होता है, ठीक है। उस फ्रेश एयर जो फाउ होता है उसमें 100% इतना ही इक्विपमेंट रहेगा। ये जो ऊपर का ये मिक्सिंग बॉक्स है, ये रिटर्न ब्लोअर है, रिटर्न डक्ट है, ये नहीं रहेगा, बस इतना ही रहेगा। डैम्पर रहेगा, प्री फिल्टर बिग फिल्टर रहेगा, प्री कॉइल रहेगा, और ये ब्लोअर रहेगा, और चिल वाटर कॉइल रहेगा, ठीक है। तो वो हमारा फ्रेश एयर यूनिट यानी फाहू ओनली, नाम में ही है फाहू, मतलब एफ से फ्रेश एयर हैंडलिंग यूनिट, यानी वो बाहर से फ्रेश एयर लेता है और 100% बाहर से फ्रेश एयर लेता है और बिल्डिंग में कूलिंग कंडीशन में कर सप्लाई करता है, ठीक है। अब एफसीयू में ये हमारा एफसीयू का ग्राफिक है। ये एफसीयू जो होता है, इसका पूरा फुल फॉर्म होता है फैन कॉइल यूनिट। ये छोटे एरिया के लिए इस्तेमाल किया जाता है, फैन कॉइल यूनिट। इसमें हीटिंग भी होता है, जैसे मैं यहाँ पर है देखिए, हीटिंग और कूलिंग दोनों का सिस्टम होता है। और ये थर्मोस्टेट से कनेक्ट होता है, जैसे ये थर्मोस्टेट से कंट्रोल होता है। हम बीएमएस सिस्टम पर इसको बस मॉनिटर करते हैं और ये थर्मोस्टेट से कंट्रोल होता है। और एचयू ये रूम के अंदर लगा रहता है, ठीक है। एचयू से आने वाली जो हमारा जो एचयू होता है, उससे आने वाली ठंडी या गर्म हवा को फिल्टर वाटर से काम करता है। मतलब एचयू से जो गर्म ठंडा हवा आता है, उसको ये लेकर फिर उसको फिल्टर वाटर मतलब उसको कूलिंग करके बिल्डिंग में सप्लाई करते हैं। यानी एचयू जो छत पर लगे रहते हैं,
उसमें से डॉक रूम के अंदर सप्लाई रहता है, फिर उस रूम में एफसीयू लगा रहता है, उसी हवा को ये अपने अंदर फिर ऑब्जर्व करके फिर हीटिंग और कूलिंग कॉइल से टकरा कर बिल्डिंग के अंदर सप्लाई करता है। ठीक है। और ये कमरे के अंदर लगे रहते हैं, सीलिंग के अंदर, मतलब कमरा है उसके ऊपर सीलिंग है, सीलिंग के ऊपर लगे रहते हैं और वो रूम के अंदर सप्लाई करता है। ठीक है। यही अंतर होता है फाहू, एचयू और एफसीयू में। एफसीयू छोटे क्षेत्र के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं और इसमें जो एचयू से आने वाली कूलिंग और गर्म हवा को, मतलब एचयू से ठंडा हवा है या गर्म, उसको ये अपने अंदर ऑब्जर्व करता है ऐसे इसके थ्रू, और फिर वो फिर अगेन प्रोसेस होता है, मतलब दोबारा होता है। इसके अंदर जो कूलिंग कॉइल और हीटिंग कॉइल लगे रहते हैं उस पर टकराता है और उसे हवा को चिल्ड या गर्म होगा, उसके बाद बिल्डिंग रूम के अंदर सप्लाई होता है। ये बिल्डिंग के अंदर इससे सप्लाई होता है, बस एक रूम के अंदर सप्लाई होता है। ठीक है। और एचयू का वही है, उसमें रिटर्न डैम्पर भी रहता है और सप्लाई डैम्पर भी रहता है और मिक्सिंग बॉक्स होता है। जैसे में रिटर्न डैम्पर हो गया, ये सप्लाई हो गया, यहाँ दोनों हवा आपस में मिक्स हो रहा है, उसके बाद ये बिल्डिंग के अंदर जा रहा है। और फाहू में ये रिटर्न नहीं रहता है, बाकी सारे इक्विपमेंट होंगे। ठीक है। बाकी सारे इक्विपमेंट होते हैं, जैसे फ़िल्टर हो गया, फाहू में फ़िल्टर भी होगा, कूलिंग कॉइल और हीटिंग कॉइल नहीं होंगे, बस कूलिंग कॉइल होते हैं और प्री कॉइल होता है। ठीक है। और ब्लोअर होगा, और ये जो मिक्सिंग बॉक्स है जो रिटर्न एयर डैम्पर का रहा है वो नहीं होगा, और डैम्पर, मतलब ये मिक्सिंग एक बॉक्स नहीं होगा, और बाकी सारे इक्विपमेंट होंगे। फाहू में भी टेम्परेचर सेंसर होगा, ह्यूमिडिटी सेंसर, डीपीटी, ये सारे चीज़ें लगे होते हैं। तो यही अंतर है फाहू और एचयू में और एफसीयू में। ठीक है, इतना ही अंतर होता है।